बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मेरा नाम है एहसान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल एहसान फिंच फार्मिंग। माशाल्लाह जी, आज जो पेयर आए हैं तकरीबन 50 के करीब पेयर हैं, और जिसमें ब्लू गोल्डियन, रेड आइज गोल्डियन, ब्लू स्प्लिट और रेड आइज स्प्लिट के पेयर हैं, और ब्राउनो के और सैटन गोल्डियन के स्प्लिट बर्ड हैं। इसमें माशाल्लाह सारे के सारे ब्रीडर पेयर हैं, और माशाल्लाह जी 50 के करीब पेयर आए हैं, जिसमें रेड आइज हैं और ज़्यादातर रेड आइज के और ब्लू स्प्लिट के पेयर हैं। जिस भाई को चाहिए वो रब्ता कर ले। नंबर मेरा स्क्रीन पे शो हो रहा है। नंबर है मेरा 0380 65,000। लोकेशन मेरी लाहौर है। ऑल पाकिस्तान में जो है कार्गो अवेलेबल है। अगर किसी भाई को ये ब्लू गोल्डियन के पेयर या येलो के पेयर चाहिए हो तो मेरे नंबर पर रब्ता कर ले। और अगर किसी भाई के पास स्टार फिंच, आउल, डायमंड के बच्चे या बड़े पेयर हों, हैक्स के, एग्जॉटिक के, तो वो भी मेरे नंबर पर सेल करने के लिए भी रब्ता कर सकता है।